अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम लोग बात करेंगे हवावे नोवा 8 प्रो की, जो कि हवावे नोवा 8 के बाद प्रो वर्जन में आया है। तो सबसे पहले इसकी सिम की बात कर लेते हैं। इसमें ड्यूल सिम डलती हैं। कलर्स शेड में ये मुख्तलिफ कलर्स में आ रहा है। कैमरे की बात करेंगे, जो कि इसका क्वाड कैमरा 64 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल बैक कैमरा है, यानी बैक कैमरा 64 मेगापिक्सल का है। सेल्फी कैमरा जो कि 32 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल का है। कैमरा फीचर्स में जियो टैगिंग है, टच फोकस है, फेस डिटेक्शन है, HDR है। तो एंड्रॉयड 10 OS है इसमें। CPU इसका 2.58 गीगाहर्ट्ज़ ऑक्टा कोर है। टेक्नोलॉजी OLED कैपेसिटी टच स्क्रीन है। डिस्प्ले साइज़ की बात करेंगे, जो कि 6.6 इंचज़ है। रेजोल्यूशन 1080 मल्टीप्लाई बाई 2340 पिक्सल्स है। प्रोटेक्शन इसकी कॉर्निंग पे गोरिल्ला ग्लास लगा हुआ है। 4G तक इसमें एनेबल है। 128 GB इसकी अपनी मेमोरी है और 8 GB रैम है। मेमोरी कार्ड इसमें नहीं डलता। बैटरी इसकी 4000 mAh की है, जो कि नॉन रिमूवेबल है। वाईफाई, ब्लूटूथ, GPS, USB, NFC ये सब इसके अंदर अवेलेबल है। तो सेंसर की बात करेंगे, जिसमें फिंगरप्रिंट और भी बाकी चीज़ें आ जाती हैं, वो सारे इसमें एक्टिवेट हैं। ऑडियो, ब्राउज़र, मैसेजिंग, गेम, टॉर्च सब अवेलेबल है इसमें। और अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की, जो कि 97,999 रुपीज़ की है। अगर आप ये बाय करना चाहते हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके इसको बाय भी कर सकते हैं। तो इसकी काफ़ी अच्छी लुक है, जो कि आप पिक्चर्स में देख सकते हैं। अगर आपको हमारा ये यूट्यूब चैनल एम कार अच्छा लगे तो आप इसको सब्सक्राइब करें, और अगर वीडियो पसंद आए तो इसको भी लाइक करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।